22 जनवरी को आप सभी जब अयोध्या में प्रभु राम विराजमान हो, अपने घरों में भी श्री राम ज्योति जलाएं, दीपावली मनाएं। मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम। आवाज दूर दूर तक जानी चाहिए। मैं पूरे देश के 140 करोड़ देशवासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमि से प्रार्थना कर रहा हूं, अयोध्या की प्रभु राम की नगरी से प्रार्थना कर रहा हूं। मैं 140 करोड़ देशवासियों को हाथ जोड़ करके प्रार्थना कर रहा हूं, जब अयोध्या में प्रभु राम विराजमान हो, अपने घरों में भी श्री राम ज्योति जलाएं, दीपावली मनाएं। 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए। अरुण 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 मेरठ मेरठ मेरठ। जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम। आवाज दूर दूर तक जानी चाहिए। जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम। आवाज दूर दूर तक जानी चाहिए। मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके, क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शन, अयोध्या का नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्ध है। अरुण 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 मेरठ मेरठ मेरठ।